So guys, microphones are used to input sound to a computer. For example, doing a voice over in a presentation, parts of speech recognition system, part of a voice recognition system, enabling a disabled person to communicate with a computer. तो माइक जो है वो वोकल इंफॉर्मेशन साउंड इंफॉर्मेशन सिस्टम में एंटर करने के लिए इस्तेमाल होते हैं, ठीक है, प्रेजेंटेशन के अंदर आवाज का काम या वॉइस रिलेटेड जितना भी काम जो है वो विद द हेल्प ऑफ माइक ही हो रहा होता है. नाउ व्हाट आर दीज वॉइस रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर एंड स्पीच रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर? वॉइस रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर्स आर दोस सॉफ्टवेयर्स व्हिच रिकॉग्नाइजेस द वॉइस ऑफ अ पर्सन and then works. For example, it is sometimes used in our security systems who can understand a human's specific human's voice and then follows the instruction whatever that person is asking for. For example, if the person is saying ke open the door, so computer will recognize the voice of the person that it is it the same voice who is asking for opening the door, which is stored inside the computer, and if it is not, then it won't open the door. And if it is equal to the voice of that person which is stored in the computer, then it will open the door. So see how just because of the small input device, how the other systems could work aur kis tarah securities ke andar jo hai wo iska fayda hua hai. Now the speech recognition is very difficult and very complex system, and speech recognitions are those softwares which understands what a human is saying and then transmits this voice into a textual information. So voice to text convert jo kar raha hai wo speech recognition, theek hai. तो ये भी विद द हेल्प ऑफ ऑब्वियसली माइक्रोफोन हो रहा है, इनेबलिंग अ डिसेबल्ड पर्सन टू कम्युनिकेट विद अ कंप्यूटर. डिसेबल्ड पर्सन है जो फॉर एग्जांपल ब्लाइंड है, देख नहीं पा रहा है, और वो कंप्यूटर से जो है वो कोऑर्डिनेट कर सकता है विद द हेल्प ऑफ गिविंग इंस्ट्रक्शन. तो माइक की जो है वो बहुत सारे फायदे हैं और माइक की मदद से बहुत सारे सिस्टम जो है वो क्रिएट हुए हैं. तो माइक्रोफोन्स क्या क्या हैं, क्या कहते हैं, माइक्रोफोन्स आर इधर बिल्ट इनटू द कंप्यूटर और आर एक्सटर्नल डिवाइसेस कनेक्ट टू द कंप्यूटर थ्रू अ यूएसबी पोर्ट और बाय वायरलेस कनेक्टिविटी. दिस इज अ फिगर ऑफ द माइक्रोफोन. वी ऑल नो व्हाट इज अ माइक्रोफोन. व्हाट द इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ऑफ माइक्रोफोन्स आर दीज. व्हेन अ माइक्रोफोन पिक्स अप द साउंड, अ डायफ्राम वाइब्रेट्स प्रोड्यूसिंग एन इलेक्ट्रिक सिग्नल. द सिग्नल गोज टू द साउंड कार्ड एंड इज कन्वर्टेड टू अ डिजिटल वैल्यूज एंड स्टोर्ड इन अ कंप्यूटर. तो माइक्रोफोन आवाज़ कैसे निकालता है या आवाज़ कैसे पहुंचाता है? जब बंदा कहता है, बोलता है, तो साउंड को पिकअप करता है. एक डायफ्राम होता है जो माइक्रोफोन पे लगा हुआ था, वो वाइब्रेट करता है और उसकी वाइब्रेशन के बिहाफ पर कुछ सिग्नल जनरेट होते हैं. वो सिग्नल जो है वो अगर एनालॉग जनरेट होते हैं तो वो कन्वर्ट होते हैं एंड देन साउंड कार्ड तक पहुँचते हैं. साउंड कार्ड तक पहुँचते हैं एंड देन कन्वर्ट होते हैं डेटा वैल्यूज के अंदर और स्टोर हो जाते हैं कंप्यूटर के अंदर. अगर माइक्रोफोन use kar raha hai for the voice recognition system, the user's voice is detected and then converted into a data. Ek insaan ki voice jo hai wo detect ho jati hai, convert kar di jati hai. Few words spoken produce a data wave pattern. Software compares these wave pattern to a wave pattern stored in the memory to see if they match. If they match, the person has been correctly identified. Only certain words can be used since the system is designed to recognize only few phrases. For example, user may be asked to say their name. This technology can be used in security systems. Iski example abhi maine aapko de di 2 minute pehle. To ye yahi baat kar rahe hain ki agar ye voice recognition software hai to kuch specific words, kuch phrases jo hain wo store kiye ja sakte hain aur logo ki awaaz ke through jo hai wo un phrases ke upar kaam karwaya jata hai aur ye kisi bhi kisam ki security ke liye jo hai wo use hote hain. अगर वो बंदे की आवाज़ मैच करती है, कंपेयर करवाई जाती है, अगर वो मैच करती है तो ही जो है वो सिस्टम काम करता है, अगर मैच नहीं करती तो सिस्टम काम नहीं करता.
But if the mic is using for speech recognition, so the speech recognition is different and more complex technology. It is a more complex technology. This again uses the microphone to input the words spoken by a user. But this time software doesn't try to recognize the person. So it is not a voice recognition in which a human is being detected, whether a correct human is asking for the opening the door. Here, the human is not detecting. Here, the voice recognition software is not recognizing the person who is talking. Here, the spoken words are recognized. यहाँ पे अल्फाज चाहिए recognize होने के लिए and shown onto the screen, and then it is converting into the text. input into a word processor and in an editable format in a word processor or used in other application. The basic difference to a voice recognition software are described below. Kaise hota hai? Suppose a person says the word hurt. If a person asks a word hurt or saying the word hurt, now this hurt is going inside the computer in this form, in this analog form, in this waveform. And these waves are converted into digital form. And how this converted to digital form? See, for example, this 1101, 1110, this is the value of the hut. What are these values? These values are trying to recognize the word. Pehle ha ki awaaz aayi, then who ki awaaz aayi, then usse related words aate gaye, unki comparing aati gayi, and then finally it got the hut 1101, 1110. दिस इज फाइनली द हर्ट जो कि इतनी सारी वैल्यूज को रिकॉग्नाइज करने के बाद जाके मिल गई. देन व्हाट हैपेंस? द सॉफ्टवेयर टेक्स द डिजिटल इमेज. सॉफ्टवेयर डिजिटल इमेज को लेगा, ब्रेक करेगा इसे फोनॉम्स में, ठीक है. लाइक फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे स्मॉल एलिमेंट्स है, लाइक इन दिस केस हर्ट HUST, ठीक है. ये इस तरह सर्च करा ह से, फिर एच यू, फिर करते करते जो है वो हट तक पहुंचा. एंड देन पॉइंट नंबर फोर, द वर्ड हर्ट वुड देन बी सजेस्टेड बाय द सॉफ्टवेयर इन द व्हाट एवर एप्लीकेशन इट इज बीइंग रन. ये हर्ट सजेस्ट हो जाता है कंप्यूटर की तरफ से. दिस इज ऑफ कोर्स वेरी सिंपल एग्जाम्पल. ये बड़ी आसान बच्चों वाली एग्जाम्पल है. हर्ट कुछ भी नहीं समझ में आ गया और बड़ा क्लियर वर्ड है, चाहे वो किसी भी एक्सेंट और किसी भी बंदे ने बोला हो. लेकिन फर्क आ जाता है कब, जब मसला आ जाता है, जब ये कॉम्प्लेक्स सिचुएशन पर आ जाता है. तो कहते हैं वॉइस रिकग्निशन स्पीच रिकग्निशन सॉफ्टवेयर इज वेरी कॉम्प्लेक्स, ट्राइंग टू रिकग्नाइज विच वर्ड आर बीइंग स्पोकन. द सॉफ्टवेयर हैज टू टेक इनटू अकाउंट डिफरेंट डायलैक्ट्स, डिफरेंट एक्सेंट्स एंड सो ऑन. जस्ट टू इंडिकेट हाउ डिफिकल्ट दिस इज, कंसीडर द फॉलोइंग वेल नोन एग्जाम्पल. कहते हैं बड़ी मशहूर एग्जाम्पल है और इससे आपको अंदाजा होगा कि कितना मुश्किल है रिकग्नाइज करना. कहते हैं दो फ्रेजें आप लोग भी मेरे साथ पढ़िएगा. एक है रिकग्नाइज स्पीच, दूसरा है रिकग्नाइज स्पीच. अब इसे पाकिस्तानी एक्सेंट में अगर हम बात कर रहे हैं, जिसमें मैं कर रहा हूँ, बड़ा क्लियरली रिकग्नाइज स्पीच और रिकग्नाइज स्पीच. Rec a nice speech. अगर मैं बहुत स्लोली कह रहा हूँ तो ऑब्वियसली जो है वो अलग अलग ये पता लग रहा है. Rec a nice speech. ठीक है, ये एक्सेंट है बड़ा डिफरेंट, इसमें ऑब्वियसली समझ में आ जाएगा. लेकिन दूसरा वर्ड है रेकग्नाइज स्पीच. लेकिन कहीं ना कहीं जो है वो ये वर्ड्स सिस्टम के अंदर स्टोर्ड होंगे. रेक भी, अ भी, नाइस भी और बीच भी. क्या पता उसे रिकग्नाइज स्पीच जो है वो रिकग्नाइज स्पीच लगे. अब अगर मैं थोड़ा सा फास्ट पढ़ू, रिकग्नाइज स्पीच. सी हाउ सिमिलर दे आर. और ये हमारा ऑब्वियसली अल्टीमेटली पाकिस्तानी एक्सेंट है. बट इफ दिस एक्सेंट इज डिफरेंट, इफ दिस एक्सेंट इज फॉर एग्जाम्पल अमेरिकन और यूके एक्सेंट, देन ऑब्वियसली ये इन दोनों में डिफ्रेंशिएट करना है, इट्स ए टास्क. That is why ये always कहा जाता है कि it's a complex software जो कि हमेशा challenging situation में रहा है. इसे recognize करना है words को, ना सिर्फ words को recognize करना है बल्कि इसे transform करना है इसे human understandable format में, that is that textual format in a word form.
one way to learn this is to train the computer to understand an across section of the people. But sub problems are difficult to resolve. Human beings have a problems with the dialects and accents, so it should become as no surprise. And this is continuous to challenge the software developers of speech recognition system. ये मसला तो जो है वो रहेगा ही रहेगा इस सिस्टम को जो कि डे बाय डे ऑब्वियसली डेवलप कर रहा है, डे बाय डे लर्न कर रहा है लोगों के एक्सेंट्स को, लोगों के डायलैक्ट्स को, लोगों के वे ऑफ टॉकिंग को, लोग किस तरह कब कहाँ कौन से शहर में किस मुल्क में कहाँ कैसे बात करते हैं और कौन सा वर्ड कैसे बोलते हैं, ये सब स्टोर करवाना है इस सिस्टम को ताकि ये अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस जो है वो देता रहे। अब आप खाली उर्दू की एग्जाम्पल ले लेना, लिविंग इन कराची ओनली, कराची में रहते हुए आप लालूगेट चले जाएं, आपको उर्दू बोलने वाला जो है वो अलग बोलेगा। आप जो है वो बनारस वाली साइड में चले जाएं, उर्दू बोलने वाला अलग तरीके का बोलेगा। आप औरंगी चले जाएं, उर्दू बोलने वाला बिहारी बाबू की तरह बोलेगा। आप जो है वो फॉर एग्जाम्पल दिल्ली कॉलोनी चले जाएँ, जहाँ पर दिल्ली वाले रहते हैं, तो उर्दू बिल्कुल एक अलग तरीके की नज़ाकत वाली बोलेगा। अगर आप जो है वो फॉर एग्ज़ाम्पल किसी मानसहरा गोड या जारा गोड वाली साइड पे चले जाएँ, उर्दू अलग बोलेगा। लियारी चले जाएँ, उर्दू बोलने वाला अलग उर्दू बोलेगा। ठीक है ना, तो एक ही शहर के अंदर रहते हुए एक ही ज़बान को बोलने वालों का एक्सेंट, एक ही ज़बान को बोलने वालों का वे ऑफ टॉकिंग इतना डिफरेंट है, ये तो फिर इंग्लिश है भाई, और इंग्लिश तो सारी दुनिया में बोली जाती है और कंसिडर की जाती है एज अ यूनिवर्सल लैंग्वेज। ठीक है, तो जब सारी दुनिया के लोग इंग्लिश बोलते हैं तो वो डिफरेंट एक्सेंट्स और डिफरेंट डायलैक्ट्स भी बोलते हैं। आप खाली यूके की मिसाल ले लें, यूके के अंदर आपके इंग्लैंड है तो इंग्लैंड की इंग्लिश हम सब जानते हैं कैसी होती है, लेकिन यूके के अंदर आयरलैंड है, आयरलैंड की इंग्लिश इज टोटली डिफरेंट फ्रॉम द इंग्लिश, हमें से इंग्लिश ही नहीं लगेगी हमें तो, मतलब थोड़ी सी अलग ही है। आप गूगल कीजिएगा ज़रूर, बल्कि यूट्यूब कीजिएगा आप आयरिश इंग्लिश को और लिसन मतलब सुनिएगा आप, तो उनकी इंग्लिश बहुत डिफरेंट है। इसके ऊपर कितने लोगों ने डॉक्यूमेंट्रीज भी की है, नास ने अपनी वीडियोज़ भी बनाई हैं, तो बहुत ज़्यादा जो है वो वहाँ की इंग्लिश डिफर करती है। हालांकि विद इन यूके, यूनाइटेड किंगडम के अंदर है, आयरलैंड इज़ अ पार्ट ऑफ यूके एंड इंग्लैंड इज़ अ पार्ट ऑफ यूके, तो बोथ हैव अ डिफरेंट इंग्लिश लैंग्वेज। तो ये हमेशा से जो है वो ये हमेशा से चैलेंज रहेगा इंग्लिश को, क्योंकि नए लोगों के नए एक्सेंट्स होते रहते हैं और उसमें जो है वो मसला आता रहता है। फिर कहते हैं बोथ वॉइस रिकॉग्निशन एंड स्पीच रिकॉग्निशन कैन बी यूज इन वेरियस अदर एप्लीकेशन, ये बहुत सारी जगहों पर यूज हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल वॉइस रिकॉग्निशन इज यूज इन कार्स टू अलाउ द ड्राइवर टू से कमांड ब्रेक मारवर मेक वार्मर स्विच ऑन GPS और ओपन विंडो, कीवर्ड्स हैव टू बी यूज्ड टू दैट सॉफ्टवेयर कैन बी कंपेयर वॉइस पैटर्न्स विद द लिमिटेड डिक्शनरी ऑफ वर्ड्स ऑलरेडी स्टोर्ड। ऑब्वियसली कुछ 8-10-20 कमांड्स होंगी जो कि एक गाड़ी चलाते हुए बंदा जो है वो कर सकेगा, विंडो खोलो, विंडो क्लोज करो, एसी खोलो, एसी बंद करो, जो है वो हीटर खोलो, हीटर बंद करो फॉर एग्जांपल, ठीक है ना, और GPS ऑन करो, GPS ऑफ करो, या टेप ऑन करो, टेप ऑफ करो, लाइक 8-10-20 कमांड्स होंगी जो कि मतलब बड़ी इतनी इतनी सिंपल होती हैं कि इसे जो है वो प्री स्टोर करवाया जा सकता है। लेकिन जो है वो अब स्पीच रिकॉग्निशन की बात करें तो स्पीच रिकॉग्निशन जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब उसमें पूरी दुनिया है, उसमें दुनिया के लोगों के अल्फाज, लोगों के दुनिया, लोगों के एक्सेंट्स और सारी पूरी इंग्लिश की तमाम डिक्शनरी, वो सब जो है वो एक बहुत बड़ा मसला है। फिर आगे क्या कहते हैं, कीवर्ड्स हैव टू बी यूज्ड सो दैट द सॉफ्टवेयर कैन कंपेयर वॉइस पैटर्न्स विद द लिमिटेड डिक्शनरी ऑफ द वर्ड्स ऑलरेडी स्टोर्ड। दिस सिस्टम आर बिकमिंग इंक्रीजिंगली सोफिस्टिकेटेड, कहते हैं सोफिस्टिकेटेड बनते जा रहे हैं, बेहतर होते जा रहे हैं, सीखते जा रहे हैं, लर्न करते जा रहे हैं, सो दैट द नॉर्मल स्पीच इन द कार के आपस के लोग जो बात कर रहे हो, नॉर्मल स्पीच कर रहे हो, डजेंट ट्रिगर द अनवांटेड रिस्पॉन्स, कोई ऐसा काम ना कर जाए कि कोई अनवांटेड काम हो वो उसको ट्रिगर ना कर जाए बाय द कंप्यूटर। न्यूअर सिस्टम्स कैन ऑल्सो बी सेटअप
only respond to commands from the driver. और नए सिस्टम बन चुके हैं वो सिर्फ ड्राइवर की वॉइस को रिकॉग्नाइज करके जो है वो तमाम काम करेगा, ना कि किसी की आवाज को. लेट्स सी what activity 5.4 and 5.5 is saying. Describe how speech recognition can be used to teach language skills to people who could have difficulty in learning. To teach a person to say word in a foreign language. ये आपने जो है वो for example activity 5.4 आपने करनी है, ये आज का homework है. And activity 5.5 देखते हैं. Consider the pulses and pluses and minuses, yani pros and cons, advantages and disadvantages of using voice recognition in a car. If is it safer? Ya aapne haan ya na ka jawab dena hai. Aapke agar jawab mein haan hai to aapne usko bhi jo hai wo detail mein define karna hai. And if you are saying no, it is not safer, to aapne bhi jo hai wo usko conclude karna hai kaise. For example, it may allow a driver to respond to an email while driving a car. Try to develop this argument and draw a valid conclusion from your findings. आप क्या कहते हैं कि यह सेफ है या नहीं है? ठीक है, तो activity 5.4 and 5.5 you are supposed to complete these activities in your register. And submit the pictures or the scanned pictures on the portal. मैं इन दो activities को आपके homework के तौर पर जो है आपके जो है वो provide कर दूँगा. Now the touchscreens are very common form of input device. They allow a simple touch to launch an application or to carry out many functions. The pointing devices such as a mouse, one of the main use of touchscreen technology is a mobile phone. At present, these are the major types of touchscreen technologies applied to mobile phones like capacitive, infrared and resistive. Touchscreen kya, we all know very well, touchscreen jo hai wo as an input device kaam karti hai. और एज अ पॉइंटिंग डिवाइस, और आज के ज़माने के अंदर जितने भी जितने भी टच सिस्टम्स हैं लाइक मोबाइल, एटीएम्स, टैबलेट्स, जितने भी सिस्टम्स हैं, डिफरेंट कायोस्क एट द एयरपोर्ट एंड एट मोस्ट ऑफ द पॉइंट्स, वहाँ पर जो है टच स्क्रीन्स का इस्तेमाल हो गया है. नाउ टच स्क्रीन आर थ्री टाइप्स, कैपेसिटिव, इनफ्रारेड एंड रेजिस्टिव. हम आज जो है इन तीनों को देखते हैं. कैपेसिटिव इज अ टाइप ऑफ टच स्क्रीन विच इज मेड अप ऑफ मेनी लेयर्स ऑफ ग्लास दैट एक्ट्स लाइक अ कैपेसिटर क्रिएटिंग इलेक्ट्रिक फील्ड्स बिटवीन द ग्लास प्लेट्स इन लेयर्स. व्हेन अ टॉप ग्लास लेयर इज टच्ड द इलेक्ट्रिक करंट चेंजेस एंड द कोऑर्डिनेट्स वेयर द स्क्रीन वाज टच्ड इज डिटरमाइंड बाय ऑनबोर्ड माइक्रोप्रोसेसर. आपने टच स्क्रीन के हवाले में तीनों के लिए आपने एक चीज अंडरस्टैंड करनी है. वो क्या अंडरस्टैंड करनी है कि व्हाट आर ग्रिड्स. मैं आपको एग्जांपल दूं, लाइक फॉर एग्जांपल दीज आर कॉल्ड ग्रिड्स. ये ग्रिड्स कहलाते हैं. ठीक है, ये लाइंस अगर मैं सही से ड्रॉ करूँ आपके लिए, हम ग्रिड या कोऑर्डिनेट्स कहते हैं. दीस स्मॉल सेल्स, the lines, columnar lines and row-wise lines are known as grids. ये जो पूरे पूरे cells बना रहे हैं, छोटे छोटे cell बना रहे हैं, उसे जो है वो हम एक एक area of the screen कहते हैं, for example. तो ये बात याद रखना, कोई सी भी स्क्रीन हो,
ठीक है, चाहे वो कैपेसिटिव हो, इंफ्रारेड हो या रेजिस्टिव हो, तीनों के अंदर एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट और कॉमन हो रही है, वो ये कि जब भी यूजर टच करता है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ टच किया जा रहा है, ठीक है मैंने इसको कलर कर दिया, यहाँ टच किया जाता है, तो अल्टीमेटली सिस्टम डिटेक्ट करता है कि किस कोऑर्डिनेट पे टच किया गया है, वो रो वाइज कॉलम वाइज कोऑर्डिनेट्स को चेक करता है और एक पॉइंट आता है कि जिससे वो अंडरस्टैंड कर पाता है कि दिस इस मैट्रिक्स ऑफ जो है वो सेंसर के थ्रू जो है वो इसे टच करवाया जा रहा है। एंड देन फाइनली जो है वो सिस्टम रिकग्नाइज कर लेता है कि वेयर द स्क्रीन इज टच्ड। यहाँ पे भी यही कह रहा है कि टॉप लेयर है ग्लास की, इसके बाद जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड में क्रिएट की गई है, जब टॉप ग्लास लेयर के टच होता है तो इलेक्ट्रिक करंट चेंज करता है और बताता है विच कोऑर्डिनेट द स्क्रीन वॉज टच्ड और वो डिटरमाइन कर देता है ऑनबोर्ड माइक्रो प्रोसेसर। फिर इसके कुछ बेनिफिट्स है, स्क्रीन मीडियम कॉस्ट है, थोड़ी सस्ती है, स्क्रीन विजिबिलिटी स्ट्रॉन्ग सनलाइट के अंदर ओके है और मल्टीटास्क कैपेबिलिटी है और स्क्रीन ड्यूरेबल भी है, और मेजर इम्पैक्ट चाहिए ग्लास तोड़ने के लिए। इसका ड्रॉबैक क्या है, इसका नुकसान क्या है, अलाउज ओनली द यूज ऑफ बेयर फिंगर्स, बेयर फिंगर ही जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं, आप ग्लव फिंगर या स्पेशल टाइप के स्टाइलस जो है वो यूज़ नहीं कर सकते। हाँ, अब कुछ नए कैपेसिटिव स्क्रीन आ गई हैं, जैसे अभी नए जितने भी फोन आ रहे हैं वो कैपेसिटिव क्या आ रहे हैं, उनमें वो मल्टी टच भी है और उसमें कुछ स्टाइलस भी जो है वो आप यूज़ भी कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट स्क्रीन अगर आप देखें, ये आपका इंफ्रारेड, अब अगर आप इसको पढ़ें तो इट हैज़ टू टाइप्स, हीट सेंसर्स एंड ऑप्टिकल, हीट सेंसिटिव एंड ऑप्टिकल। इट यूज द ग्लास मटीरियल एज द स्क्रीन, नीड्स अ वार्म ऑब्जेक्ट। अब नॉर्मली इंफ्रारेड सेंसर्स, इंफ्रारेड हमारे हमारी उंगली जो है वो वार्म होती है क्योंकि हमारी बॉडी का एक हीट टेम्परेचर होता है, तो कैरी आउट एन इनपुट ऑपरेशन। इट यूजेस ग्लास एज अ स्क्रीन मटेरियल, सेम है, लेकिन क्या है, ये यूज एन एरे ऑफ सेंसर्स, ये यानी ये क्या बना हुआ, ये जो ग्रिड्स बने हुए बेसिकली इसे एरे ही कहते हैं, इन द फॉर्म ऑफ ग्रिड, देखो ये बता दिया उन्होंने। द पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट इज बेस्ड, यानी ये जो मैंने पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट किया इज बेस्ड ऑन विच कॉर्डिनेट इज टच, किस कॉर्डिनेट को टच किया गया है। इसका फायदा, दोनों सिस्टम मल्टी टच है, ऑप्टिकल सिस्टम जो है वो बेयर फिंगर्स, ग्लव फिंगर्स और स्टाइलस से भी यूज कर सकते हैं, जबकि दोनों सिस्टम जो है वो ड्यूरेबल है और मेजर इंपैक्ट चाहिए ब्रेक ग्लास ब्रेक करने के लिए। इट इज रिलेटिवली एक्सपेंसिव टेक्नोलॉजी, नुकसान के अंदर थोड़ी महंगी है और हीट सेंसिटिव जो है वो सिर्फ बेयर फिंगर्स यूज करते हैं, वहाँ पे कोई ग्लव फिंगर्स वगैरह आप नहीं इस्तेमाल कर सकते और दोनों सिस्टम जो है वो हैव अ फेयरली गुड स्क्रीन विजिबिलिटी। बेसिकली ये फायदा है, लेकिन ये ड्रॉबैक में लिखा हुआ है, ये इसका नुकसान है, तो हैव नॉट है, ये बुक में भी मिस्टेक है और यहाँ पे भी मिस्टेक है। आपकी बुक्स भी अगर आप देखेंगे, जो हार्ड कॉपी बुक आपके पास रखी हुई है वहाँ पे भी ये मिस्टेक लिखी हुई, यहाँ पे हैव नॉट लगेगा, हैव नॉट फेल्ड, हैव नॉट गुड स्क्रीन विजिबिलिटी इन द स्ट्रॉन्ग सनलाइट, ठीक है, स्क्रीन विजिबिलिटी अच्छी नहीं है इसकी, ये मिस्टेक है। अब आगे तीसरे टाइप की स्क्रीन देख लें, वी डोंट हैव मच टाइम, द क्लास टाइम इज गोइंग टू एंड। दिस मेक्स द यूज ऑफ एन अपर लेयर पॉलिस्टर, ऊपर की लेयर एक पॉलिस्टर की होती है, ग्लास की होती है, सॉरी प्लास्टिक की होती है, एंड अ बॉटम लेयर ऑफ ग्लास, और अंदर एक लेयर होती है वो ग्लास की होती है। व्हेन द टॉप लेयर इज टच्ड, जब टॉप लेयर जो है वो टच किया जाता है तो बॉटम लेयर जो है वो उससे मिलके एक सर्किट कंप्लीट होता है, यानी यही बात जहाँ पर टच किया जा रहा है अंदर एक सर्किट कंप्लीट हो रहा है। सिग्नल्स आर सेंट आउट विच इंटरप्रेटेड बाय अ माइक्रो प्रोसेसर, सिग्नल होते हैं जो इंटर चले जाते हैं, माइक्रो प्रोसेसर अंडरस्टैंड करता है, दैट कैलकुलेट करता है कि और डिटरमाइन करता है द कोऑर्डिनेट्स ऑफ वेयर द स्क्रीन इज टच्ड, वही बात के जो कौन सा कोऑर्डिनेट जो है, यानी कौन सा रो, कौन सा कॉलम किस पॉइंट पे आके जो है वो टच किए गए। फायदे, एक्सपेंसिव टेक्नोलॉजी है, महंगी है और रिलेटिवली इनएक्सपेंसिव, नॉर्मल है, पॉसिबल टू बेयर यूज बेयर फिंगर, ग्लव फिंगर्स और द स्टाइलस टू कैरी आउट द ऑपरेशन।
ये इन मल्टीपल इनपुट डिवाइस के थ्रू जो है वो चल सकती है, आपके ग्लव के थ्रू भी, आपके जो स्टाइलस के थ्रू भी। ड्रॉबैक्स देखें, उसकी विजिबिलिटी अच्छी नहीं है और मल्टी टच कैपेबिलिटी किस परमिट नहीं करती, लेकिन नई स्क्रीन भी जो है वो आ गई है, मल्टी टच होता है। स्क्रीन ड्यूरेबिलिटी एक फेयर है, ठीक है, वक्त के साथ साथ स्क्रैचेस लग जाते हैं, वल्नरेबल और स्क्रैचेस हो जाती है और ख़राब हो जाती है, वेयर्स आउट द टाइम। ये तीनों तरह की स्क्रीन जो है वो आज हमने देखी। एक्टिविटी 5.4 एंड 5.5 जो है वो आपका होमवर्क है। नेक्स्ट क्लास के अंदर विद सीधा सेंसर।